वैष्णो देवी में झमाझम बारिश होने से मौसम बदल गया है। हर रोज माता रानी जी के दरबार में हल्की हल्की बारिश देखने को मिल रही है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 4-5 दिनों तक माता रानी जी के दरबार में लगातार बारिश होने की संभावना है। ऐसे में अगर आप माता रानी जी के दर्शन करने आ रहे हैं तो आप मौसम को ध्यान में रख कर आए। वैसे ज्यादा कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं आएगी। आप माता रानी जी के दरबार में आ सकते हैं। माता रानी जी के दर्शन करने के बाद आपको भैरव घाटी जाना होता है। भैरव घाटी के लिए अब रोपवे टिकट काउंटर को